ये पप्पी अकेला है, उसका कोई बहन भाई नहीं है। दुनिया उसे नहीं देख रही। भूख जिस्म को नहीं, दिल को तोड़ती है। सबके पास वक्त है मगर पप्पी के लिए नहीं है। कभी कभी छोटे दिल बड़े काम कर जाते हैं। ये बसकट नहीं, उम्मीद थी। ये लम्स पप्पी ने पहले कभी महसूस नहीं किया था। अब वह किसी का इंतजार करता है, सड़क से जिंदगी की तरफ। ये पहली रात थी बगैर खौफ के। वो गरीब था मगर अब अमीर है मोहब्बत में। प्यारे बच्चों, अगर आप किसी बेज़बान को अपनाएं, खुदा आपके बहुत करीब हो जाता है।